अपनी का बाइक देखो RC, इसका फाउंड अलग लगता है। और ये अपनी बाइक है, इसका भी फाउंड अलग लगता है। तो मिक्स ऑफ फाउंड है इनका। जैसे गाइस बताता हूँ आपको मैं इसका फाउंड। बहुत प्यारा साउंड आता है। और इसका तो देख सकते हो आप, बहुत ही मज़ा आएगा इसका साउंड। देखो गाइस, और ये बाइक बंद हो चुकी है। ऐसे ये बाइक चल रही है गाइस। ये अपनी KTM होती है।